स्कूल से आई हूँ अभी और खाना वाना खाई हूँ। खाना खा के मैंने अपना मोबाइल देखा है तो बहुत सारा चैलेंज वीडियो आया हुआ है जो नोज ब्लोइंग और स्नीजिंग वाला है, तो हम वो ट्राई करने वाले हैं। अब मेरे सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने बोला है तो उनकी ख्वाहिश तो पूरी करनी पड़ेगी ना। तो फिर देखते हैं और चलते हैं चैलेंज की ओर। तो मैं यहाँ पर एक चैलेंज वीडियो करने के लिए आ गई हूँ, नोज ब्लोइंग वीडियो करने के लिए आ गई हूँ। जो है ना मुझे बहुत, मेरा है ना जो बाइट स्टूडियो से उसमें दीदी दीदी चैलेंज करो, दीदी चैलेंज करो, उसमें देख देख के मैं थक गई हूँ। तो फिर मैं करने के लिए आ गई हूँ नोज ब्लोइंग एंड स्नीजिंग वीडियो। तो फिर अभी मैं कॉटन लेके तैयार हो गई हूँ और आछी आछी करने वाली हूँ। और मेरा बेटा देख रहा है मुझको कि मम्मी क्या कर रही है। तो चैलेंज का नाम है स्नीजिंग एंड नोज ब्लोइंग वीडियो। तो हम चैलेंज कर रहे हैं। मेरे एक सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने बहुत रिक्वेस्ट किया है, तो क्या करना पड़ेगा ना, रिक्वेस्ट किया उन्होंने। तो अभी मैं देखिए कपड़े भी लेके बैठी हूँ, जो नाक से निकलेंगे उससे साफ तो करना पड़ेगा ना। तो बस अभी चैलेंज कर रहे हैं। मेरा दोनों बेटा हंस रहा है मुझको देख के। अंदर का जो भी मटेरियल है सब नाक से बाहर निकल जाएगा। मेरी आंखों में आंसू आ गया। अभी तक मुझे छींक आ रही है पर नोज मेरा है जो बाहर नहीं है, ब्लो नहीं हुआ है अभी। मेरी आंखें चुड़ बह रही है।
तो मेरे नोज भी ब्लो हो गए हैं, देखिए, ये देखिए आ रहा। तो मेरा चैलेंज हो गया कंप्लीट। तो चैलेंज अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब फॉलो कर दीजिएगा। और मैं छींक के परेशान हो गई हूँ। तो बाय बाय। ये देखो।